दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल चीपेस्ट कार रिस्टोरेशन में। आज हमारे पास जो गाड़ी है वो स्विफ्ट डिज़ायर, जो कुछ पैनल पेंटिंग के लिए हमारे पास आई है। इस गाड़ी में कस्टमर ने कुछ पैनल पे पहले काम करवाया था, जिसका कलर बिल्कुल फेड हो चुका है, तो हम उसे वापस पेंट करने वाले हैं। और गाड़ी में दो पैनल पे छोटे मोटे डेंट भी है, तो हम उसे भी ठीक करने वाले हैं। फेंडर और रियर बम्पर पे जो भी पहले पेंट यूज़ हुआ है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है, तो उस वजह से उसकी पूरी शाइन चली गई है, तो उसे हम वापस रीपेंट करने वाले हैं। तो पहले हम इस गाड़ी में डेंट वर्क कंप्लीट कर लेते हैं। कस्टमर को ये गाड़ी अभी यूज़ करनी है, तो इसमें हम जो भी पैनल पेंट करेंगे उसमें हम हाई क्वालिटी का ही पेंट यूज़ करेंगे। हम इस गाड़ी में नेरोलैक का 2K क्लियर कोट यूज़ करने वाले हैं, जो मार्केट में अभी मिल रहे सभी क्लियर कोट में एक अच्छी क्वालिटी का क्लियर कोट माना जाता है। और पेंट हम इस गाड़ी में PPG का यूज़ करने वाले हैं। हमने कलर की अच्छी कवरिंग के लिए पहले हमने वाइट सरफेसर यूज़ किया है। ये एक्रेलिक बेस क्लियर कोट है, जिसकी इतनी अच्छी शाइन मिलती है कि 5-6 साल तक ये पेंट खराब नहीं होगा। इस गाड़ी में कस्टमर को 15,000 का टोटल खर्च आया है। और दोस्तों, आपको हमारा काम कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.